तोतों के बैठने के लिए सेंटर वाला गोल डंडा लग गया, जैसा कि आप लोग को सीन में नज़र आ रहा है। ये हम तोतों के पिंजरे के नीचे जो सफाई करने वाली ट्रे लगाते हैं, उसके लिए हमने ये दो जरियां बनाई हैं। ये हम पिंजरे के नीचे लगाएंगे तो इसके इस जरी में और इस जरी में गत्ता दौड़ेगा। ये इस खांचे से ट्रे गुजरेगी। तो ये फ्रंट साइड है, इसकी एक पट्टी इधर लगाएंगे दोनों में से। एक पट्टी हमने ये लगा दी, तो एक दूसरी लगाते हैं। अभी लगा दी है, ये दूसरी पट्टी लगा रहे हैं कि जो है ना ट्रे वो इधर उधर ना आ जाए। इन दोनों पट्टियों के सेंटर से ट्रे गुजरेगी। हम पट्टी लगा रहे हैं इसलिए कि ये जो ट्रे डालेंगे ना, ये बैक साइड है, ट्रे डालेंगे तो ट्रे को ये टेक देगी, बाहर नहीं निकलनी, बैक साइड पे बाहर नहीं निकलनी देगी। नॉमिनेशन का प्रेस है, तो इस प्रेस से हम ट्रे बनाएंगे। तो ये चौड़ाई में थोड़ा कम हो गया, तो इस तरफ से जो पीस बचेगा उस पीस को हम इस तरफ जोड़ देंगे तो चौड़ाई पूरी हो जाएगी। तो ये ट्रे बन जाएगा। तो बस जब भी सफाई करनी होगी ये ट्रे को बाहर निकालेंगे और साफ करके ट्रे को वापस डाल देंगे। ये पीस मैंने काट लिया है, तो इसको हम यहाँ पे जोड़ेंगे। तो हमें 21 इंच चौड़ाई चाहिए। तो ये 21 इंच तो हो गई है, लेकिन ये सिर्फ इतनी यहाँ तक हुई है। यहाँ से आगे तक और पीस चाहिए होगा, तो वो अभी मैं अपनी कारपेंटर शॉप पे जाऊँगा, तो वहाँ से ये पीस इतना सा और ला के जोड़ के तो ट्रे में कर। ये हमने 2 पीस इसको जोड़ लगाने के लिए तैयार कर लिए। तो अभी इन 2 पीसों को ये फ्रंट पे ये बतौर हैंडल इस्तेमाल हो जाएगा और बतौर जोड़ भी इस्तेमाल हो जाएगा। इसको हम लगाएंगे तो फिर इस गत्ते को ऐसे रख के लगा देंगे। हमारी ये जो चौड़ाई है ना ये पूरी हो जाएगी। ये हमने दरवाज़ा तैयार किया है, तो इसको हम अभी इधर लगाने लगे हैं। दरवाज़ा लग जाएगा तो उसके बाद फिर ये फ्रंट पे जाली लगा देंगे। ये वो हमने दुकान पे टाइम दिया किसी आदमी को। ये अपना पिंजरा तकरीबन मुकम्मल हो गया, तकरीबन नहीं बस यकीनन मुकम्मल हो गया। तो बस इसकी ये दरवाजे की जाली और ये जाली फ्रंट पर जाली लगनी रह गई है, तो बाकी काम मुकम्मल हो चुका है।
तो शाम हो गई थी, इसकी वजह से नहीं मुकम्मल हो सका, तो इंशाल्लाह कल जो है ना जारी लगा देंगे। बस पिंजरा मुकम्मल है। अगर आपको हमारी ये पिंजरा और हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। अल्लाह हाफिज़।